हेलो, वेलकम टू ओम एक्यूप्रेशर। आज मैं आपको रनिंग नोज़ एंड स्नीजिंग से रिलेटेड प्रेशर पॉइंट्स के बारे में बताऊंगी। यदि आप किसी वायरस के इन्फ्लुएंस में हैं या सिंपली चेंज इन वेदर या किसी एलर्जी के कारण आपको छींकें आना और नाक से पानी बहना काफ़ी स्वाभाविक है। चलिए इनसे कैसे उभरना है ये समझते हैं। पेशेंट के हैंड्स के फिंगर टिप्स के ऊपर ये सभी पॉइंट्स लोकेटेड हैं। ये पॉइंट्स ब्रेन के और साइनस के होते हैं और स्नीजिंग से ओवरकम करने में ये बहुत ही हेल्पफुल पॉइंट्स होते हैं। सेम पॉइंट्स पेशेंट के टो टिप्स पर भी होते हैं। पेशेंट के टो टिप्स पर भी ये पॉइंट्स लोकेटेड हैं। इन सभी पॉइंट्स को भी 10 to 20 सेकेंड्स के लिए सर्कुलर मोशन में दबाएं। नेक्स्ट पॉइंट, पेशेंट के नोज़ के किनारे से 2 डिप्रेशन पाए जाते हैं, हल्के से गड्ढे होते हैं। इन्हें भी 30 to 40 सेकेंड्स के लिए सर्कुलर मोशन में दबाएं। ये पॉइंट स्नीजिंग को रोकने में बहुत ही हेल्पफुल होता है। ये सभी पॉइंट्स को आप दबाएं। साथ ही जो कि स्नीजिंग को एलर्जी के अंडर माना जाता है, आप मेरा एलर्जी से बना हुआ वीडियो भी ज़रूर से देखें। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Thank you. Take care. Have faith and patience.